स्पेन में पवित्र हफ्ते में प्रायश्चित के लिए निकालते हैं एक खास जुलूस। ये फ़ोटो स्पेन का है, सेविले शहर का, जहाँ लोगों ने सेमाना सांता के दौरान पारंपरिक जुलूस निकाला। ये पापों के प्रायश्चित और आध्यात्मिक समर्पण का प्रतीक है। इस दौरान लोग ईसा मसीह के दुख को याद करते हैं। दरअसल स्पेन में 13 अप्रैल से 20 अप्रैल तक का हफ्ता सेमाना सांता यानी पवित्र हफ्ता के रूप में मनाया जाता है। एक धार्मिक उत्सव नहीं बल्कि आस्था, इतिहास और सांस्कृतिक पहचान का प्रतीक है। प्रसाद होने के बाद में भी इतना